मूंगा खांसी जुकाम को कम करने और अप्रत्याशित दुर्घटनाओं से तुरंत सुरक्षा प्रदान करने में प्रभावशाली होता है। इसके अंदरूनी गुण हमें और हमारी तंदुरुस्ती में अनेक प्रकार के प्रभाव डालती हैं। इसके गुणों का अनुभव करने और इसके गुणों को अपनाने के लिए और अधिक जानें। मूंगा रत्न अपनी परिवर्तनकारी क्षमताओं के लिए प्रसिद्ध है, जो साहस और कार्य करने में उत्साह लाने और आत्मविश्वास बढ़ाने में सक्षम है। इसके अनेक लाभ हैं। 1. स्वास्थ्य, तंदुरुस्ती और चेतना की आकांक्षा। 2. भविष्य के दृष्टिकोण से वित्तीय सुरक्षा। 3. दृढ़ संकल्प, एकाग्रता और सहनशक्ति को मजबूत करता है। 4. नेतृत्व गुणों को बढ़ाता है। 5. वैवाहिक सामंजस्य में सुधार करता है। 6. अशुभ ग्रहों से सुरक्षा प्रदान करता है। 7. करियर और महत्वाकांक्षा को बढ़ावा देता है। 8. क्रोध को नियंत्रित करता है। 9. बाधाओं पर विजय प्राप्त करता है। कई रत्नों में से सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले रत्न हैं लाल मूंगा, नारंगी मूंगा, सफेद मूंगा। लाल मूंगा धारण करने से निम्न लाभ होते हैं। वैवाहिक जीवन को मजबूत बनाता है और जीवन साथी की लंबी आयु बढ़ाता है। त्रिकोणीय मूंगा आत्मविश्वास बढ़ाता है, सुस्ती दूर करता है, कर्ज से मुक्ति दिलाता है। यह बच्चे के विकास में सुधार करता है। यह नेतृत्व गुणों को बढ़ाता है। यह वित्तीय और व्यावसायिक विकास में सुधार करने में मदद करता है। लाल मूंगा उपचारात्मक लाभ प्रदान करता है। यह रक्त संबंधी रोगों, अस्थि मज्जा, लसिका ग्रंथियों और सिर के रोगों में सहायक है। बुखार, चेचक, सिरदर्द, शक्ति की कमी, मस्से, बवासीर, फोड़े आदि रोगों में लाल मूंगा धारण करें। गर्भावस्था के 3 महीने बाद इसे पहनने से गर्भपात की संभावना कम हो सकती है। यह प्रसव को आसान बनाने में मदद करता है। यह शत्रुओं और बुरी आत्माओं से रक्षा करता है। यह व्यक्ति को दुर्घटनाओं, कटने, ऑपरेशन और शल्य चिकित्सा से भी बचाता है। शरीर को स्वस्थ रखता है। मूंगा एक महत्वपूर्ण रत्न है जो व्यक्तिगत प्रयासों से लेकर व्यावसायिक गतिविधियों तक जीवन के विभिन्न पहलुओं में योगदान देता है। इसलिए लाल मूंगा धारण करने की विधि महत्वपूर्ण है। 2 से 8 कैरेट के बीच का रत्न चुनें और इसे तांबे या सोने से बनी अंगूठी या पेंडल के रूप में पहनें। यह सुनिश्चित करने के लिए सावधानी बरतें कि आप असली रत्न चुनें, क्योंकि अन्य रत्न वांछित परिणाम नहीं दे सकते हैं। अन्य लाभ: नकारात्मकता से रक्षा, स्वास्थ्य में सुधार, ऊर्जा में वृद्धि, बाधाओं पर विजय, रिश्तों में सुधार, दुर्घटना से सुरक्षा। यह आपके जीवन में प्रेम को आकर्षित कर सकता है और इसे प्रचुरता का रत्न माना जाता है, जो धन और समृद्धि लाने में मदद करता है। हालांकि संभावित दुष्प्रभावों से सावधान रहें। त्वचा में जलन, ऊर्जा असंतुलन, प्रतिकूल ज्योतिषीय प्रभाव। लाल मूंगा यह ध्यान देने योग्य बात है कि वैज्ञानिक कैंसर, गठिया और वायरल संक्रमण के इलाज के लिए प्रवाल भित्तियों के जीवों से महत्वपूर्ण दवाएं विकसित कर रहे हैं। नारंगी मूंगा चलने से होने वाली थकान और शुरुआती थकान के लिए एक उपयोगी रत्न। यह मुहासों, त्वचा रोगों और घावों को भरने से भी बचाता है। सफेद मूंगा रत्न रक्त को शुद्ध करने, रक्त परिसंचरण में सुधार करने और रक्त संबंधी संक्रमणों को रोकने में मदद करता है। बहती नाक को रोकने का एक बहुत अच्छा उपाय